40 साल चल रहे फर्नीचर का तिजारती इलाका एक ही दिन के अंदर कर दिया सब तहस नहस। मरकजी सरकार की जानिब से कब्जों को बर्खास्त करने के हुक्म के बाद चंडीगढ़ में 110 से ज्यादा दुकानात का नामो निशान खत्म। हजारों मुलाजमीन आ गए रास्ते पर। एक और शानदार गार्डन का आगाज इराकुंटे पर आगाज हो गया है। मोहम्मद गार्डन का आपकी कोई भी तकारीबात या अपने घर की दावत या फिर फ्रेंड्स के साथ गेट टुगेदर के लिए खुशनुमा माहौल में बनाया गया खूबसूरत अंदाज में गार्डन, बच्चों को खेलने के लिए झूले। एक बार जरूर तशरीफ लाइए अपनी फैमिली और दोस्त अहबाब के साथ। मोहम्मद गार्डन का पता है इराकुंटा मतमल अरबी के पास। दीगर तफसीलात के लिए दिए गए नंबर पर मोहम्मद बिन मसूद बादशादी से करें राबता।